अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे जो अपने नाम की जो है रिंगटोन बना सकते हैं। किसी भी किस्म की रिंगटोन, आप कार रिंगटोन बना सकते हैं या फिर आप मैसेज या फिर अलार्म रिंगटोन बना सकते हैं। अगर से जानना चाहते हैं पूरी इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने मेरे चैनल अब्दुल्ला इन्फो का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड करके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और इसके साथ ही आने वाले इस बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि मेरी हाल आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके, नोटिफिकेशन के जरिए आप इसे देख सके सबसे पहले। तो इस लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलो चलते हैं दोस्तों हमारी आज की वीडियो की तरफ। तो इसके लिए सिंपली दोस्तों आपको आना होगा इस वेबसाइट पर। दोस्तों लिंक जो इस वेबसाइट की दे दूंगा मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से जाकर इसको क्लिक कर यहाँ पर पहुंच सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपने यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेप करना है अपना नाम लिखना है, स्टेप 1 इंटरव्यू नेम। तो यहाँ पर जो अपने नाम लिखना है मैं फॉर एग्जाम्पल अब्दुल्ला लिख देता हूँ। और नीचे जो है स्टेप 2 जो है टेक्स्ट मैसेज, यहाँ पर आप कोई भी अपनी सेलेक्ट कर सकते हैं कैटेगरी के। कार है तो आपको कह सकते हैं अब्दुल्ला प्लीज़ पिकअप योर कार, समवन इज़ कॉलिंग अब्दुल्ला, समवन इज़ कॉलिंग अब्दुल्ला, यू हैव अ कार। ऐसे जो है आप यहाँ पर कोई भी चीज़ बना सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग बात यह है कि आप जो है यहाँ पर एडिट कस्टम मैसेज भी कर सकते हैं कि अपने खुद की बना कर यहाँ लगा सकते हैं। तो यहाँ पर जब मैं समवन इज़ कॉलिंग पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद जो नीचे स्टेप 3 है जो बैकग्राउंड है, तो इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं फ़ोन बैग, रोमांटिक, आराम या आईफोन रिंगटोन। तो मैं ऐसे जो है रोमांटिक सेलेक्ट करें तो वहाँ पर अपने हिसाब से जो कोई भी जो यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आपने नीचे आकर मेक रिंगटोन पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों हम मेक रिंगटोन पर जो है क्लिक कर देंगे तो ये जो है आपकी रिंगटोन बनना तैयार हो जाएगी। रिंगटोन बनने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपकी रिंगटोन जनरेट हो जाएगी और उसके बाद जो है नीचे ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एक प्ले का ऑप्शन मिलता है और दूसरा जो है डाउनलोड MP3 का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर साथ साथ इसका आपको कस्टमाइज का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप डाउनलोड करना चाहें दोस्तों डायरेक्टली यहाँ से जो अपने डाउनलोड कर सकते हैं और इसके साथ साथ जो है आप इसे प्ले भी कर सकते हैं। आप इस तरीके से दोस्तों अपने नेम की कोई भी रिंगटोन बना सकते हैं। हर कोई आपसे पूछने पर मजबूर हो जाएगा कि यार आपने ये रिंगटोन कैसे बनाई। तो आई होप दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।